Assalamu alaikum everyone, this is कायनात again after a very long time। तो जी आज मेरा दिल किया कि मैं बीच पे जाऊँ और मैंने सोचा यहाँ पर बहुत सारी जगह हैं, सो मैं पहुँच गई हूँ आज काइट बीच। फाइनली आई एम ऑन द बीच आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम। मैं बहुत टाइम से वेट कर रही थी कि मुझे बीच आना है, वो भी समर में। तो आज मैं आ गई हूँ काइट बीच पे। सबसे पहले तो ये सनसेट का व्यू आप देखो, कितना कोई प्यारा लग रहा है। और आज माशाल्लाह से काफ़ी रश भी है। तो ये है आप लोगों ने वेव्स की आवाज़ सुनी है, दैट आई क्रेव फॉर। और फिर इसके बाद मैंने अपनी कुछ स्विमिंग विमिंग की। मैंने कहा इतने अरसे बाद में आई हूँ तो स्विमिंग तो बनती है ना। आई वॉज इन्जॉइंग इन द वाटर। और अभी ये लाइफ गार्ड आ गया कि बाहर निकलो। फिर अभी बाहर ही आना पड़ रहा है, तो मैंने अपनी दोस्त को बोला कि तुम मेरा वीडियो एक बना लो। देन आई वॉज इन्जॉइंग ऑन द बीच, आई वॉज इन्जॉइंग द वाइब, इन्जॉइंग द समर। और फिर मैंने सनसेट होते हुए देखा। सडनली ये जो लड़के लोग खड़े हैं इनकी वजह से मैं सनसेट कैप्चर नहीं कर पाई, एंड दैट्स इट। देन आई केम बैक टू होम एंड आई हैड टी। गुड बाय।